stations. कहानी का शीर्षक बहादुर छोटा तोता, द ब्रेव लिटिल पैरट, हिंदी संस्करण। एक समय की बात है, एक हरे भरे जंगल में पिक्को नाम का एक छोटा तोता रहता था। वह छोटा, रंग बिरंगा और बहुत ही खुश मिजाज था। जंगल के सभी जानवर उसे पसंद करते थे क्योंकि वह हमेशा सबकी मदद करता था। एक गर्मी के दिन जंगल में आग लग गई। सभी जानवर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे। आग तेजी से फैल रही थी और सब बहुत डर गए थे। पिको पास की नदी की ओर उड़ गया, अपनी छोटी सी चोंच में पानी की एक बूंद भरी और आग पर डालने वापस आ गया। वह बार बार उड़कर नदी से पानी लाता और आग पर डालता रहा। एक बड़ा गरुड़ यह सब देख रहा था। उसने हंसते हुए कहा, पिको, तुम्हारी ये छोटी छोटी बूंदें आग नहीं बुझा सकती। लेकिन पिको ने बहादुरी से जवाब दिया, मैं छोटा जरूर हूँ, लेकिन मैं अपना हिस्सा जरूर निभाऊंगा। ये सुनकर बाकी जानवर प्रेरित हो गए। जल्द ही पक्षी, गिलहरियां, खरगोश और यहाँ तक कि हिरण भी मदद करने लगे। मिलकर वे सब मिलकर इतना पानी लाए कि आग बुझ गई। जंगल बच गया और सभी जानवरों ने पिको के लिए तालियां बजाईं। The forest was saved, and all the animals cheered for Pico, the brave little parrot. Like, comment, and subscribe.